आज हम सीखेंगे क्या है ज्वाइन चटकाना, क्यों हड्डियों ने गाया ये पट पट का गाना। उंगलियां मोनो तो लगता है डर, हड्डी तो नहीं टूटी बॉडी के अंदर, ना हड्डी घिसी है ना कोई रगड़, ये तो वैक्यूम की है छोटी सी पकड़। हड्डियों के बीच जो गैप होता है वहाँ साइनोवियल फ्लूइड का मैप होता है, गाढ़ा सा लिक्विड गैस को दबाए, खींचते ही उंगली वो बाहर आए। जैसे कोल्ड ड्रिंक की बोतल हिलाई, गैस के बबल्स ने जगह बनाई, प्रेशर गिरा तो बबल फूटा भाई, तभी तो कानों में पॉप आवाज आई। साइंस की भाषा में कैविटेशन, यही है वो पट पट वाला क्रिएशन। अब 20 मिनट तुमको रुकना पड़ेगा, गैस घुलने पर ही फिर पटाखा बजेगा। मम्मी डराएंगी हाथ कांपेंगे, पर डॉक्टर इसे नॉर्मल ही कहेंगे। महसूस होता है थोड़ा रिलीफ, बस यही है अपनी बॉडी का बिलीफ। तो बिंदास चकाओ ना घबराओ भाई, बस लॉजिक ये सबको समझाओ भाई। अगर ये साइंस वाली बीट पसंद आई तो फॉलो करो भाई।